अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर नोमान है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ आज़ाद कश्मीर में, एक चैरिटी हॉस्पिटल को रिप्रेजेंट करता हूँ यहाँ पे। आज जैसा कि आपने न्यूज़ पे भी देखा होगा, ज़लज़ले की वजह से हमारे मीरपुर डिवीज़न में काफ़ी ज़्यादा डैमेज हुआ है, काफ़ी जानी नुकसान भी उसमें हुआ है, काफ़ी लोग ज़ख्मी हुए हैं। लेकिन अभी तक मवासलाती निज़ाम पूरी तरह से बहाल नहीं हो सका, इसकी वजह से हमें ज़ख्मियों की और अमवात की सही तादाद तो मालूम नहीं है, लेकिन 600 से ज़ायद लोग अभी तक ज़ख्मी हैं, जो कि हमें मीडिया के अलावा इतलात मौसूल हुई हैं। तो मवासलाती निज़ाम ख़त्म होने की वजह से, रोड्स डैमेज होने की वजह से, लाइट का प्रॉब्लम होने की वजह से काफ़ी सारे रिमोट एरियाज़ हैं जहाँ पर अभी तक अप्रोच नहीं हो सकी। आर्मी ने काफ़ी सारा एरिया कवर कर लिया है, लेकिन इसके अलावा भी इस डिज़ास्टर को मैनेज करने के लिए यहाँ का जो हेल्थ सिस्टम है वो बिल्कुल नाकाफ़ी है। तो इस दौरान हमें कुछ कोलीग जो हमारे हों, इसके अलावा फ़लाही तंजीमें जैसे चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन हैं, NGOs के बाकी इदारे हैं, मुखय्यर हज़रात हैं जो बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले सकते हैं, तो मैं उन्हें दावत देता हूँ कि वो यहाँ पर आएँ और इस जो नागहानी आफत यहाँ मीरपुर डिवीज़न के एक वसी एरिया में आई है उसमें हमारा साथ दें। शुक्रिया।